भरा गांव और नन्हा उपदेशक बुलबुल। एक छोटे धूल भरे गांव की तस्वीर जहां मिट्टी के घर, टूटी कुर्सियां और सूखे पेड़ बिखरे पड़े हैं। पास में ही एक छोटी मस्जिद से अजान की आवाज गूंज रही है जो हवा में एक शांत और पवित्र माहौल घोल देती है। इस गांव में एक बेहद अनोखा किरदार है बुलबुल, एक मुर्गी का बच्चा जो इंसानों जैसा व्यवहार करता है। उसके छोटे से शरीर पर किसी गरीब बच्चे द्वारा छोड़ी गई पुरानी हल्की फटी हुई शर्ट और पैंट है। बुलबुल के चेहरे पर मासूमियत झलकती है, उसकी आंखों में एक अजीब सी चमक है और चेहरे पर हल्की धूल लगी हुई है जो उसके गांव के परिवेश से जुड़ाव को दर्शाती है। उसके पंखों में हल्की हरकतें होती हैं, मानो उनमें इंसानी हाथों जैसी संवेदनशीलता हो। उसकी शर्ट एक तरफ से फटी है और पैंट घुटनों से नीचे तक लटक रही है जो उसकी सादगी और थोड़ी सी बेचारगी को दर्शाती है। बुलबुल का रहन सहन और बच्चों से रिश्ता। बुलबुल गांव के इंसानों के साथ ही एक कोने में अपनी छोटी सी चटाई पर रहता है। वो नल के पास बैठकर इंसानों की तरह हाथ मुंह धोता है और फिर बच्चों के साथ बैठकर घंटों बातें करता है। गांव के बच्चे उसे घेर कर बैठते हैं। बुलबुल उन्हें हंसते हुए इस्लाम के बुनियादी उसूल सिखाता है, माइनस नमाज, सच्चाई और सब्र। उसकी बातें इतनी सरल और हृदयस्पर्शी होती हैं कि बच्चे उन्हें आसानी से समझ लेते हैं और अपने जीवन में उतारने की कोशिश करते हैं। बड़ों से संवाद और दिनचर्या। गांव के बुजुर्ग बुलबुल से दुआ मांगवाते हैं। वो शांत लेकिन प्रभावशाली लहजे में कहता है, अल्लाह का जिक्र दिल को सुकून देता है। उसकी ये बात सुनकर बड़े भी उसकी गहराई को समझते हैं और उस पर विश्वास करते हैं। सुबह फज्र की नमाज के बाद बुलबुल गांव की गलियों में घूमने निकलता है। कभी वो किसी के दरवाजे पर बैठता है तो कभी मस्जिद के बाहर। उसके फटे कपड़ों को देखकर शुरुआत में लोग उसे हल्के में लेते हैं, लेकिन उसकी बातें और उसका आचरण धीरे धीरे उनके दिलों को बदल देता है। मुसीबत में सब्र और गांव में बदलाव। कभी कभी कोई बच्चा उसका मजाक उड़ाता है, अरे फटी शर्ट वाला मुर्गा मौलवी बन गया। इस पर बुलबुल मुस्कराकर कहता है, कपड़े फटे हो सकते हैं पर दिल पाक होना चाहिए। उसकी ये बात उन बच्चों को भी सोचने पर मजबूर कर देती है। धीरे धीरे बुलबुल के प्रभाव से गांव में बदलाव आने लगता है। लोग झगड़े छोड़ना शुरू कर देते हैं और झूठ बोलना कम